हाय गाइस, दिस इज़ ए i20। अब हम इसमें चेक करेंगे कि टाइमिंग चेन की आवाज़ किस तरीके से आती है और किस तरीके से उसको चेक किया जाता है। स्टार्ट करो। अभी हम इंजन हमारा आइडियल स्पीड पे स्टार्ट है। अभी हम देख रहे हैं किसी भी टाइप की कोई भी आवाज़ नहीं है, सिर्फ ओनली लिफ्टर्स की आवाज़ आ रही है इसके अंदर। अब हम देखेंगे इसके अंदर टाइमिंग चेन की आवाज़ है या नहीं है। गाइस, दिस इज़ ए टाइमिंग चेन नॉइज़। इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं किसी भी गाड़ी का कि टाइमिंग साइड में किसी भी टाइप की कोई नॉइज़ है या नहीं है। अभी इस कार में ओनली टाइमिंग नॉइज़ है। टाइमिंग नॉइज़ इन द सेंस कि टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है।